हेलो दोस्तों, सबको जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप लोग? कमेंट में ज़रूर बताना। तो मैं एक वीडियो लेकर आया हूँ, ये कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई। इसमें मैं आपको आरएमसी प्लांट और बूम प्लेसर सारी मशीनरी दिखाऊंगा। कंस्ट्रक्शन से जुड़ी बातें आपको मैं शेयर करता रहता हूँ, तो जुड़े रहिए आप। ये बंसल कंस्ट्रक्शन कंपनी है और विदिशा 4 लाइन का काम चल रहा है यहाँ पे। बने रहिए आप। ये हमारा आरएमसी प्लांट है। यहाँ से लोडिंग होती है, कंक्रीट लोडिंग होती है। देखिए आप, ये मिलर में लोडिंग चल रही है। यहाँ से लोडिंग हो करके और गाड़ियाँ निकल जाती हैं। इसमें कंक्रीट लोडिंग हो रहा है। एक ये प्लांट लगा हुआ है और ये स्विंग शटर का प्लांट लगा हुआ है। ये जो सैलो दिख रहे हैं आपको, ये तो इनमें सीमेंट भरी जाती है। तो ये इसे बोलते हैं आरएमसी प्लांट। ये पूरा आरएमसी प्लांट का सेटअप। ये मशीन में चलाता हूँ, इसको बोलते हैं बूम प्रेशर। एक्वारिस की 36 मीटर का बूम पंप है ये। देखिए आप, दरअसल इसमें एक मिस्टेक आ गई थी, तो उसको सही करवा रहे हैं आज। जो सिलेंडर होते हैं इसके, वो लीकेज हो रहा था हाइड्रोलिक इधर से, तो उसको चेंज करना है। सिलेंडर की सील, रैंप सिलेंडर होता है जो, ये हो गया बूम पंप एक्वारिस का 36 मीटर। दोस्तों, इससे हम करीब 12 से 13 मंजिल पर कंक्रीट कास्टिंग कर सकते हैं, ढलाई कर सकते हैं। यानी कि मैं दिखा रहा हूँ आपको, मशीनरी से जुड़ी वीडियो आपको आती रहेंगी। दोस्तों, यहाँ से इसमें कंक्रीट डालते हैं और ये पाइपलाइन द्वारा यहाँ से पहुँचा देता है। तो दोस्तों, ये काम चल रहा है इसमें। यहाँ से जो ये सिलेंडर लगा हुआ है, ये वाला, तो साइड का एक खुल चुका है। यहाँ से इसमें हाइड्रोलिक लीकेज होता था। ये रैंप सिलेंडर, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। और इसे बोलते हैं कंट्रोल ब्लॉक, जो कि सिलेंडर के ऊपर शिफ्ट रहता है। तो वो सिलेंडर में सील लग चुकी है, सही हो चुका है पूरी तरह से। तो उसको बस सेट करना है और सिलेंडर के ऊपर कंट्रोल ब्लॉक सेट हो जाएगा, तो रेडी हो जाएगा बूम। ये बूम प्लेसर है और ये कुछ यहाँ का व्यू है। हमारा प्लांट है, काफ़ी जगह में लगा हुआ है, देख सकते हैं आप। ये व्यू है। ये जीएसबी पड़ी हुई है हमारी। और दोस्तों, हमारे ऑपरेटर भाई, ड्राइवर भाई जो भी यहाँ पर आना चाहते हैं बंसल कंस्ट्रक्शन में, तो मैं अपना नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ का दे दूँगा, तो आप आ सकते हैं। हाई बार ड्राइवर और ऑपरेटर्स की आवश्यकता पड़ती रहती है। तो आप संपर्क करके आ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में। सबको जय श्री राम, जय श्री कृष्णा।